हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कोई भी बाइक में उसका मैग्नेट, सीडीआई और बॉटल कॉइल किस तरह से उसका वायर का काम करता है, किस तरह से उसका वायरिंग वर्क करता है, कैसे उसका कॉइल से करंट निकलता है और कैसे प्लग तक पहुंचता है, इसके बारे में जानकारी दूंगा। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के बीच शेयर कर देना। थैंक यू। किसी भी बाइक का मैग्नेट से करंट किस तरह से रिलीज होता है इसके बारे में जानकारी देने की कोशिश करूँगा। सभी गाड़ियों के मैग्नेट में लगभग सेम सिस्टम होता है। ये आपका पिकअप कॉइल के लिए दिया हुआ है। पिकअप कॉइल ये ऐसे पिकअप कॉइल करता है। ये जो घाट है ये पिकअप कॉइल के लिए दिया है। इसमें एक लिमिटेड डिस्टेंस होना चाहिए, इससे ये इसके ऊपर पार होता है। और इसके अंदर लाइटिंग कॉइल और स्टार्टिंग कॉइल। और अभी लेटेस्ट गाड़ियों में BS4 में पिकअप कॉइल से ही गाड़ी स्टार्ट होती है। पहले की गाड़ियों में यहाँ ये अलग से स्टार्टिंग कॉइल है, बाकी सारी लाइटिंग कॉइल और एक पिकअप कॉइल आती थी। तो स्टार्टिंग कॉइल से करंट निकल कर स्टार्टिंग कॉइल का इसमें तार जो है आपका ये रेड वाला ये निकल कर पहले ओल्ड वाली CDI में जाती थी। ये आपका BS4 सिस्टम है। BS4 या BS3 में भी पहले ऐसे आता था। ये BS4 का है। तो पहले CDI में जाती थी, CDI से फिर जाती थी ये बॉटल कॉइल में। बॉटल कॉइल से तार निकल के यहाँ करंट जाती थी प्लग में। ये इसका प्लग कैप हो गया, ये प्लग कैप, ये प्लग में प्लग से स्पार्क होती है। ये इसका प्लग ये इसमें यहाँ लगा हुआ रहता है, इसमें करंट जाती है। फंक्शन यही है, लेकिन बाद में ये पुरानी मॉडल को चेंज करके न्यू मॉडल जैसे किया गया। तो इसमें सेम सिस्टम है। मैग्नेट का ये कॉइल है, मैग्नेट का ये कॉइल हो गया। तो अभी के जो कॉइल है इसमें कंप्लीट आपका ये लाइटिंग कॉइल रहता है। यहाँ से करंट जो भी रिलीज होगा मैग्नेट से, ये जो मैग्नेट हो गया, इसमें से जो भी करंट रिलीज होगा यहाँ अंदर के कॉइल से, ये आपका अंदर का कॉइल हो गया। ये सारे देख लीजिए लाइटिंग कॉइल। ये पुराने मॉडल में अलग से एक कॉइल रहता था। ये देखिए कवर है, बाकी कवर नहीं है। ये कवर वाला स्टार्टिंग कॉइल है। बीच में BS3 बोलिए, BS4 बोलिए, उसमें आ गया ये आपका सिर्फ और सिर्फ लाइटिंग कॉइल। स्टार्ट होने के लिए ये पिकअप कॉइल से स्टार्ट होती है। कैसे स्टार्ट होती है बताऊँगा मैं। ये मैग्नेट ये आपका BS3 या BS4 बोलिए, जो भी है। और उसके बगल में ये आपका हो गया पिकअप कॉइल। ये इसका यहाँ मैग्नेट में घाट बना हुआ था, ये हो गया पिकअप कॉइल। यहाँ से जब तार निकलती है, पिकअप कॉइल के ही बारे में बता रहा हूँ। ये जो तार निकलेगी यहाँ से, ये जाएगी आपका CDI यूनिट में। ये CDI यूनिट ये करंट बनाती कैसे है, ये यहाँ से सिर्फ और सिर्फ आपको सेंसर के थ्रू एक पिकअप के लिए मतलब एक सेंस भेजती है CDI में। और CDI जो है वो करंट इससे मिलकर बनाने के लिए बैटरी का जो रिटर्न वायर है, ये बैटरी का जो रिटर्न वायर आता है, इस स्विच से जो रिटर्न वायर आता है, चाबी स्विच हो गया,
की स्विच, यहाँ से जो रिटर्न वायर जाता है वो एक तार आता है इसमें CDI में। ये दोनों मिलकर ये पिकअप कॉइल का सेंसर और बैटरी का रिटर्न वायर, ये रिटर्न वायर हो गया बैटरी का। पल्सर में ब्राउन कलर का होता है, स्प्लेंडर पैशन हीरो होंडा में ब्लैक कलर का होता है, और पल्सर डिस्कवर जो भी है उसमें ब्राउन कलर का होता है। TVS में ऑरेंज होता है, वो रिटर्न होकर अलग अलग कलर में हो जाता है TVS में। तो बैटरी का रिटर्न वायर जो इसमें जाती है, और यहाँ से वायर जो निकलती है वो जाती है आपको बॉटल कॉइल, बोलिए बॉटल कॉइल में जाती है। ये आपको बॉटल कॉइल हो गई, इसमें जाती है। यहाँ से जो तार निकलती है वो जाती है आपको प्लग में, ये स्पार्क होती है। सिस्टम यही है। ये मैग्नेट हो गया, मैग्नेट का ये घाट होता है जो पिकअप कॉइल को सेंस भेजता है, और वहाँ से आपको एक समझ लीजिए सेंसर टाइप का यहाँ से निकल कर CDI तक जाती है, और CDI से की स्विच से जो रिटर्न एक वायर आती है बैटरी की, वो आती है CDI में, दोनों मिलकर करंट बनाती है, और ये करंट जाती है आपको बॉटल कॉइल में। हाँ, वायर आपको याद करना है तो वायर आपको याद करना होगा, अलग अलग गाड़ियों में अलग अलग कलर की आती है रिटर्न वायर CDI का। तो आपको स्प्लेंडर या हीरो का कोई सा भी गाड़ी में, हीरो कोई भी बाइक में ब्लैक में येलो, और बजाज के लगभग गाड़ियों में जो CDI से बॉटल कॉइल में जाती है, उसके बारे में बता रहा हूँ। ये वायर बजाज के गाड़ियों में ब्लैक, फुल ब्लैक प्लस रेड, यही आपका है।